सब्सक्राइब कीजिए हमारे चैनल को और बेल आइकन को ज़रूर से दबाइए हमारी लेटेस्ट वीडियो को सबसे पहले देखने के लिए। हेलो, हाय, सलाम, नमस्ते, आदाब। कैसे हैं आप सब लोग? मैं सोना और स्वागत है आपका सोनाज हेल्दी किचन में। आज हम बनाएंगे सूजी का ढोकला। और अगर आपके पास में कोई स्टीमर या ढोकला मेकर नहीं है तो कोई टेंशन नहीं, क्योंकि आज मैं इसे बिना किसी ढोकला मेकर के इस तरीके से बनाना बताऊंगी कि आप पहली बार में ही इसे परफेक्ट बना लेंगे। तो आइए इसे बनाना स्टार्ट करते हैं। परफेक्ट सूजी ढोकला बनाने के लिए हमें सबसे पहले ज़रूरत होगी सूजी की। तो मैंने यहाँ पर 1 कप सूजी ले ली है। ये बारीक वाली सूजी है। अगर आपको बारीक ना मिले तो आप इसे मिक्सी में भी बारीक कर सकते हैं। उसके बाद इसे ट्रांसफ़र कर दीजिए एक बाउल में। और जितनी हमने सूजी ली थी उतना ही हमें दही लेना है। ये दही थोड़ा सा खट्टा लेना है और इस दही को डालकर इसे अच्छे से मिक्स कर लेना है। देखिए, हमें एकदम परफेक्ट नाप से इसे बनाना है ताकि हमेशा हमारा जो ढोकला जो बना रहे हैं सूजी का वो परफेक्ट तरीके से बने। अब हम इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करेंगे। तो उसी कप से मैंने देखें आधा कप पानी डाल लिया है इसमें और इसे अच्छे से मिक्स कर लेंगे। तो इस तरीके से चलाते जाएं और इसे मिक्स कर लें। अभी हम इसमें कुछ भी ऐड नहीं करेंगे। इसके अलावा थोड़ी देर के लिए हम इसे रेस्ट पे रखेंगे। तो मैं यहाँ पर इसे रेस्ट पे रख रही हूँ 10 मिनट के लिए, ताकि सूजी जो है वो अच्छे से फूल सके। बाकी चीज़ें हम बाद में ऐड करेंगे। तो 10 मिनट हो चुके हैं। सूजी देखें अच्छे से फूल गई है। अब जब मैं इसे चला रही हूँ तो देख सकते हैं सूजी अच्छे से फूल कर तैयार हो गई है। अब हम इसमें नमक ऐड करेंगे टेस्ट के अकॉर्डिंग, और ऐड करेंगे इसमें हम कुकिंग ऑयल जो कि है 1 टेबल स्पून। यहाँ पर थोड़ी सी चीनी भी डाली जा सकती है, पर मीठा वाला टेस्ट अच्छा नहीं लगता। साथ ही हम इसमें थोड़े से अदरक ग्रेट की हुई और हरी मिर्चें भी डालते हैं, पर वो मेरे बेटे को पसंद नहीं है। अब हम यहाँ पर एक बर्तन को ग्रीस कर लेंगे इस तरीके से। तो ये प्रोसेस हमें पहले से ही तैयार करके रखनी है। तो इस तरीके से जिस भी बर्तन में आपको इसको पकाना है, स्टीम करना है, उसको अच्छे से ऑयल लगा के ग्रीस कर लें। अब हम इसमें साइड में रख देंगे और जिस भी पैन में हम इसको बना रहे हैं उसमें पानी डालकर उसको उबलने देंगे। तो यहाँ पर मैंने कढ़ाई में 2 गिलास पानी डाल दिया है और उसमें इस तरीके का एक स्टैंड लगा दिया है और इसे बॉईल होने देंगे। अब इसको हम बैटर को थोड़ी सी देर फेंट लेंगे और उसके बाद में मैं इसमें डाल रही हूँ इंस्टेंट ही 1 पाउच इनो, और इसे एक्टिवेट करने के लिए 1 टेबल स्पून इसमें पानी डाल दिया है। अब इसे ज़्यादा देर नहीं चलाना, बस इनो हमारा मिक्स हो जाए इतनी सी देरी से चलाना होता है। अब हम इसको ट्रांसफ़र कर देंगे उस ग्रीस लगे हुए पोट में। तो ये प्रोसेस हमें बहुत ही ज़्यादा फटाफट करनी है, अदरवाइज़ जो इनो है ना वो अपना काम करना बंद कर देता है। इसलिए फटाफट से इसे हम इसमें खाली कर लेंगे। और देखें, जैसे ही हमने इसको इसमें डाल लिया है उसके बाद तुरंत ही हमें इसको इस बर्तन में रख देना है जिसमें पानी हमने गर्म करने के लिए रखा था। तो इस प्रोसेस से हमें किसी स्टीमर की ज़रूरत नहीं है, हम घर में ही किसी भी बर्तन में इसे पका सकते हैं। अब हम इसे 10 मिनट के लिए स्टीम करेंगे और 10 मिनट इसे ऐसे ही स्टीम होने देंगे। 10 मिनट बाद में हम इसको एक बार चेक कर लेते हैं। तो मैं यहाँ पर टूथपिक से इसे चेक कर रही हूँ। तो देखें, हल्का हल्का अभी इसमें टूथपिक में लग कर आ रहा है और बीच में से भी अभी ऐसे ही है। तो हम थोड़ी देर इसको और स्टीम करेंगे, तकरीबन 5 से 6 मिनट के लिए। लेकिन यहाँ मैं स्प्रिंकल कर रही हूँ यहाँ पे रेड चिली पाउडर। इससे इसका टेस्ट बहुत ही ज़्यादा अच्छा हो जाता है। तो आप ज़रूर से ट्राई करें इसको, और फिर से इसे स्टीम करने के लिए रख देंगे। तो तकरीबन 6 से 7 मिनट बाद में मैं इसे वापस ओपन करके देखती हूँ और ये जो है ना एकदम पक गया है। अब इसे ठंडा होने देंगे और जैसे ही ठंडा हो जाएगा हम इसके ऊपर एक प्लेट रख कर इसे टर्न कर लेंगे। देखिए, ठंडा करने के बाद ही आप इस तरीके से करें, इससे क्या होता है ये आसानी से निकल जाता है। तो एक ही बार में ये देखें आसानी से निकल गया और बहुत ही ज़्यादा स्पंजी बनकर तैयार हुआ है ना। मैं करीब से दिखाती हूँ आपको, इसमें काफ़ी जालियाँ बनकर आई हैं। बहुत ही जालीदार ये ढोकला बना है। थोड़ा सा फ़ोन की क्लियरिटी अच्छी नहीं है, इस वजह से आपको क्लियर नहीं दिख रहा है, पर बहुत ही ज़्यादा ये जालीदार बना था। अब इसे वापस से टर्न कर देंगे और इसी प्लेट में रख लेंगे। इसके बाद में हम तड़के की तैयारी करेंगे। तो एक तड़का पैन में 2 चम्मच मैंने तेल डाल दी है। जैसे ही तेल गर्म हो गया उसके अंदर 1 चम्मच डाल देंगे हम राई, और राई के चटकने के बाद में 2 हरी मिर्चों को मैंने इस तरीके से लंबा लंबा काट लिया है, वो इसमें हल्का सा पका लेंगे, क्योंकि हरी मिर्ची से भी तीखापन आ जाता है और ये थोड़ा
खट्टा वाला ही है तो ये अच्छा लगता है इसमें। और कुछ डाल दिए मैंने 7 से 8 तकरीबन इसमें करी पत्ता। फ्रेश हो तो आप वो यूज़ करें, मैंने यहाँ पर सुखाया हुआ यूज़ करा है। और जैसे ही वो तड़का तैयार हो गया, पहले हम इस पर स्प्रिंकल कर देंगे धनिया पत्ती। तो फ्रेश धनिया पत्ती का आप यूज़ करें इस तरीके से। और उसके बाद में हम इस पर डालेंगे वो तड़का जो हमने अभी अभी तैयार किया है। तो चम्मच की हेल्प से ही हम इसको डाल देंगे, क्योंकि हमें इसमें ऑयल का यूज़ ज़्यादा नहीं करना है, इसलिए मैंने 2 ही चम्मच डाला है। आप चाहें तो थोड़ा सा ज़्यादा करें, लेकिन वो आपके हेल्थ के लिए भी अच्छा नहीं रहेगा। ये एक हेल्दी वर्जन रहेगा ब्रेकफास्ट का। आप इसे मॉर्निंग में बना के खाएं, आप इवनिंग में भी चाय के साथ में इसे बनाकर खा सकते हैं। और काटने से भी देखें, आपको पता चल रहा होगा कितना ये स्पंजी है। तो देखें इसी तरीके से आप इसे कट कर लें। और आसानी से कट हो सके इसके लिए आप चाकू को हल्का सा गीला कर लें, इससे ये बहुत ही आसानी से कट हो जाता है। तो मैं इसी तरीके से इसे कट कर लूँगी। और उसके बाद मैं आपको दिखाऊंगी भी कि किस तरीके से ये स्पंजी बना है। तो देखें आप, जालीदार बना है ना काफ़ी। इसे एक बार प्रेस करके भी दिखाती हूँ आपको मैं। तो देखिए इस तरीके से ये काफ़ी स्पंजी बना है। तो इस आसान सी रेसिपी को आप ज़रूर से ट्राई करें, और ट्राई करने के बाद में आपको ये कैसी लगी, आपके फैमिली मेम्बर्स को इसका टेस्ट कैसा लगा, ये फीडबैक में मुझे कमेंट करके ज़रूर से बताना। और वीडियो अच्छी लगी हो तो इसे लाइक करना, साथ ही साथ अपने फैमिली में, अपने फ्रेंड सर्कल में इसे ज़रूर से शेयर करना। और अब तक अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब करें, ताकि और अच्छी अच्छी रेसिपीज़ मैं आपके लिए लेकर आ सकूं। और दुआओं में याद रखें। थैंक यू।